कुछ लोग सच में अपनी किस्मत बदल लेते हैं? कभी ऐसा हुआ है कि कोई फैसला लेने से पहले अंदर से एक हल्की सी आवाज आती है, जैसे कोई कह रहा हो, यह सही है, या रुको, यह रास्ता ठीक नहीं है। लेकिन हम अक्सर उस आवाज को अनदेखा कर देते हैं, क्योंकि वह बहुत धीमी होती है। आज की कहानी उसी पल से शुरू होती है, जब विवान ने पहली बार समझा, अंतरात्मा की आवाज ही ब्रह्मांड की असली भाषा है। कंपनी अब तेजी से बढ़ रही थी। लोग विवान को एक सफल लीडर मानने लगे थे, लेकिन उसके भीतर अब भी एक सवाल था, क्या सफलता ही जीवन का अंतिम उद्देश्य है? एक दिन ऑफिस से लौटते समय वह एक छोटे पार्क में बैठ गया। पास ही एक बुजुर्ग बांसुरी बजा रहे थे। कोई बड़ी भीड़ नहीं थी, बस शांत संगीत और हवा में एक अजीब सी शांति। विवान को लगा जैसे वह संगीत सीधे उसके दिल तक पहुंच रहा है। उसी क्षण उसे महसूस हुआ, कभी-कभी जवाब शब्दों में नहीं होते, वे एहसास में होते हैं। कुछ दिनों बाद एक बड़ा बिजनेस ऑफर आया। बहुत पैसा, बहुत बड़ा विस्तार, लेकिन उस प्रोजेक्ट में कुछ ऐसा था जो विवान को अंदर से सही नहीं लग रहा था। टीम के लोग उत्साहित थे। सब कह रहे थे, यह मौका छोड़ना बेवकूफ़ी होगी। लेकिन जब भी वह उस फैसले के बारे में सोचता, उसके भीतर एक हल्की बेचैनी होती। जैसे कोई कह रहा हो, रुको, अभी नहीं। उस रात वह सो नहीं पाया। और पहली बार उसने खुद से पूछा, क्या मुझे दुनिया की आवाज़ सुननी चाहिए या अपनी अंतरात्मा की? अगले दिन मीटिंग हुई। सबको उम्मीद थी कि विवान हाँ कह देगा, लेकिन उसने गहरी सांस ली और कहा, हम यह प्रोजेक्ट नहीं करेंगे। कमरे में सन्नाटा छा गया। कुछ लोग नाराज हो गए। कुछ ने कहा, इतना बड़ा मौका खो दिया। विवान के पास कोई बड़ा तर्क नहीं था। बस एक कारण था, उसे अंदर से यह सही नहीं लगा। लेकिन कभी-कभी सबसे सही फैसले वही होते हैं, जिनका तर्क बाद में समझ आता है। कुछ महीनों बाद खबर आई, जिस कंपनी ने वह प्रोजेक्ट लिया था उसे भारी नुकसान हुआ। कानूनी समस्याएं भी शुरू हो गईं। टीम के लोग हैरान थे। एक साथी ने विवान से पूछा, तुम्हें पहले कैसे पता चल गया? विवान मुस्कुराया। उसने कहा, मुझे पता नहीं था, मैंने बस अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनी। उसे अब समझ आ गया था, इंट्यूशन भविष्य देखने की शक्ति नहीं है, यह सही रास्ता महसूस करने की क्षमता है। विवान फिर उस पहाड़ी पर गया। बुजुर्ग पहले की तरह मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने पूछा, अब क्या समझे? विवान बोला, संकेत बाहर मिलते हैं, लेकिन दिशा अंदर से आती है। बुजुर्ग ने सिर हिलाया और कहा, ब्रह्मांड तुम्हारे बाहर नहीं है, वह तुम्हारे भीतर भी है। जब तुम्हारा मन शांत होता है, तभी तुम उसकी आवाज सुन पाते हो। तो याद रखिए, जीवन में जब भी कोई बड़ा फैसला लेना हो, थोड़ा रुकिए, शोर से दूर जाइए और अपने भीतर की आवाज सुनिए। क्योंकि संकेत दुनिया देती है, लेकिन दिशा अंतरात्मा देती है। अगर यह कहानी आपको महसूस हुई हो तो कमेंट में लिखिए, मैं अपनी अंतरात्मा पर भरोसा करूंगा। क्योंकि अगली कहानी में हम जानेंगे, क्या कुछ लोग सच में अपनी किस्मत बदल लेते हैं।